नमस्कार, वेलकम बैक टू योर ओन चैनल। यू आर वाचिंग डाइटिशियन लक्ष्मी डॉक्टर विनीत और मैं हूं आपकी अपनी डाइटिशियन एंड मास्टर ऑफ फार्मेसी लक्ष्मी यादव। अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब अवर चैनल एंड शेयर विथ योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। आज हम बात करने जा रहे हैं कॉफलेट सिरप के बारे में। ये हिमालय का एक फेमस प्रोडक्ट है और ये क्या यूज़ है इसके, क्या प्राइस है और आप इसे कैसे ले सकते हैं, क्या मोड ऑफ एक्शन है, इन सभी के बारे में आज हम यहाँ इस वीडियो पर बात करने जा रहे हैं। हिमालय के इस प्रोडक्ट के लिए 100 ml के सिरप के लिए आपको 80 रुपीज़ यानी कि 80 रुपये देने पड़ते हैं। बात करें इस सिरप के इंग्रेडिएंट्स की तो इसमें होती है तुलसी जी, मुलेठी और शहद। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि तुलसी जी एंटी माइक्रोबियल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी हिस्टामिनिक प्रॉपर्टीज से भरपूर है। जी हाँ, ये तीनों मिलकर के आपको सर्दी और कफ में होने वाले एलर्जी से छुटकारा दिलाते हैं। इसमें 25% हनी यानी कि शहद होता है। शहद सूदिंग का काम करता है, जो आपके गले में खरखराहट हो रही है उसे ये दूर करता है। इसके अलावा इसमें होती है मुलेठी, जो कि आपकी इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। ये तीनों मिलकर के इसे एक बेहतरीन एक्सपेक्टोरेंट बनाते हैं। एक्सपेक्टोरेंट वो होते हैं जो आपके शरीर से म्यूकस यानी कि बलगम को निकालने में सहायता करते हैं। ऐसे लोग जो धूम्रपान यानी कि स्मोकिंग करते हैं उनके लिए ये बहुत ही अच्छा सिरप है। उनको जब कफ होता है या खांसी होती है उस वक्त ये बहुत ही ज़्यादा कारगर है। इसके अलावा क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीजेस के जो पेशेंट हैं उनके लिए भी ये बहुत ही अच्छा सिरप है। आपको इसे खाना खाने के बाद लेना है, आपके डॉक्टर की सलाह पर लेना है। किसी भी फार्मेसी पर ये ईजिली अवेलेबल है। ये रहा आज का सारा वीडियो। आई होप आप सबको ये जानकारी अच्छी लगी हो। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। नमस्कार।